हिचकी क्यों आती है? हिचकी कई तरह की शारीरिक और मानसिक वजहों से आ सकती है। तंत्रिका में कोई समस्या होती है, तो यह दिमाग और डायाफ्राम पर असर डालती है, जिसे हिचकी आ सकती है। बहुत अधिक और स्पीड से खाने की वजह से भी हिचकी आने लगती है। पानी पीना सिर्फ एक उपाय है, जो हिचकी को रोकने में मदद कर सकता है। हिचकी से छुटकारा पाने के लिए ठंडा पानी पीना चाहिए। ठंडा पानी हिचकी पैदा करने वाले विभिन्न कारकों से डायाफ्राम में होने वाली जलन को रोकने में मदद कर सकता है। जरूरी नहीं है पानी पीने से हिचकी रुक जाए, लेकिन यह एक उपाय है जिसे बहुत से लोगों की हिचकी रुक जाती है।